अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, वेलकम टू एनिमल स्पार्टन्स। तो गाइस, आज का जो वीडियो है वो एसके गुड फार्म के बारे में। एसके गुड फार्म के ओनर है मोहसिन भाई। मैंने आप लोगों को बहुत बार डाल चुका हूँ मोहसिन भाई के वीडियोस। तो इनके पास आज बहुत पहली बार आया है बकरा बरबरा फॉर सेल के लिए अवेलेबल है। तो ये ज़्यादातर मालवा और कोटा के इसमें डील करते हैं। तो ये माशाल्लाह बहुत ही प्यारा बरबरा है, 2 दांत का बरबरा है भाई, एग्रेसिव बरबरा है। और बम्बई में किसी किसी को शौक कर रहता है बरबरे का, तो उसके लिए बरबरा अवेलेबल है। और इसका वेट है भाई लोग 40 केजी पकड़ कर चलो, 40 केजी प्लस है इसका वेट। और इसका प्राइस है 14,000 और थोड़ा बहुत नेगोशिएबल हो जाएगा, थोड़ा बहुत ट्रांसपोर्ट के साथ वो बता देंगे आप लोगों को। मोहसिन भाई कांटेक्ट करिए मोहसिन भाई को, स्क्रीन में नंबर दे दूंगा इंशाल्लाह आप लोगों को मैं। और ये है दो माशाल्लाह जोड़, दोनों जोड़ बहुत ही खूबसूरत है और दोनों पिंक स्किन है फुल, और मार्बल सिंग है दोनों की। एक की मार्बल सिंग है और देख सकते हो आप लोग फुल वाइट है, थोड़ा भी पैच नहीं है, बारिश की वजह से थोड़ा पैर के पास गंदगी लगी है थोड़ी सी। और दोनों भाई गुलाबी है फुल, और जो पहला वाला था फुल वाइट वो उसकी ये मार्बल सिंग थे, इसके मार्बल नहीं है। और दोनों गुलाबी है भाई लोग, और दोनों की हाइट है 33-34। और दोनों का वेट है भाई 45 to 50 केजी, 45 केजी प्लस है। और इन दोनों का प्राइस लगाया मोहसिन भाई ने 38,000, जो कि बराबर है बकरों के हिसाब से। माशाल्लाह जोड़ है दोनों भी, और दोनों जोड़ देने का है फॉर सेल के लिए, एक नहीं अवेलेबल होगा। फिर भी आप लोग थोड़ा रिक्वेस्ट करके आप लोग कर सकते हैं मोहसिन भाई को। तो माशाल्लाह दोनों ही जोड़ बहुत ही प्यारे खूबसूरत है, और ये अवेलेबल सेल के लिए। और मोहसिन भाई पूरे ऑल ओवर इंडिया ट्रांसपोर्ट करके दे देंगे आप लोगों को। और इनके पास 35 केजी से 130 केजी तक बकरा अवेलेबल है, 2 दांत से लेके 8 दांत तक अवेलेबल है। कांटेक्ट करिए मोहसिन भाई को।